वालेकुम सलाम। हमारे उस्ताद ने एक सवाल दिया था कि हम अल्लाह को एक काम बहुत पसंद था लेकिन हमारे नबी ने वह नहीं किया। ये तो भाई मुझे भी नहीं पता है। हमारे उस्ताद ने सवाल किया था। आप लोग परेशान लग रहे हैं, क्या बात है? आप लोग मदरसा नहीं गए? हमारे उस्ताद ने एक सवाल किया था कि अल्लाह को एक काम बहुत पसंद था लेकिन हमारे नबी ने वह नहीं किया। वो अजान था। हमारे रब को अजान बहुत पसंद है लेकिन मेरे नबी ने अजान कभी नहीं दिया। जो अजान कभी नहीं दिए इसका कारण यह है कि मेरे नबी अजान देते तो दुनिया के सारे मखलूक उनके सजदा करते। शुक्रिया।